इस वक्त की सबसे बड़ी खास खबर आ रही है बुंदेलखंड से। आज बुंदेलखंड दौरे पर निकले जनसंपर्क अभियान के तहत प्रवेंद्र प्रताप सिंह, राष्ट्रीय अध्यक्ष बीएमपी का ग्राम पंचायत आटा में कार्यकर्ताओं ने फूल मालाओं से भव्य स्वागत किया। आपने ग्राम वासियों को संबोधित करते हुए कहा कि आज केंद्र और उत्तर प्रदेश में मोदी योगी की भाजपा डबल इंजन की सरकार फैल हो चुकी है। देश और प्रदेश में महिलाओं बेटियों की हत्या और बलात्कार हो रहे हैं। गुंडा राज स्थापित हो चुका है। ओबीसी, एसपी, एसटी के लोगों की हत्याएं हो रही हैं। कानून व्यवस्थाएं पूरी तरह चौपट हो चुकी हैं। आगे उन्होंने बताया कि बीएमपी उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। लोकसभा का प्रत्याशी अन्य पार्टियों की तरह तय नहीं होंगे, बल्कि क्षेत्र की जनता तय करेगी जिसको पार्टी टिकट देगी और आपका सच्चा प्रतिनिधि लोकसभा में चुनकर जाएगा तो आपकी समस्याओं का समाधान होगा। इस अवसर पर पूर्व विधानसभा प्रत्याशी एवं कार्यकारी जिला अध्यक्ष जालौन बहुजन मुक्ति पार्टी सुंदर सिंह दीवान, भूप सिंह यादव बीएमपी जिला अध्यक्ष जालौन, लोकेश सिंह वरिष्ठ समाज सेवी एवं खेमराज वर्मा विधानसभा महासचिव, बीएमपी उपाध्यक्ष नितिन कुमार वर्मा महासचिव, नीरज कुमार वर्मा कदौरा नगर अध्यक्ष, वीरेंद्र कुमार सिद्धार्थ पिछड़ा वर्ग मोर्चा ब्लॉक अध्यक्ष, गजेंद्र सिंह सम्राट, मंगल सिंह सम्राट, जितेंद्र कठेरिया, लालता वर्मा, राजकुमार वर्मा, भरत कुमार लुधेरे सहित सैकड़ों कार्यकर्ता उपस्थित रहे। आप देख रहे हैं न्यूज 92 से देवेंद्र कुमार की खास रिपोर्ट। सम्मानित समस्त ग्रामवासी जो आप सभी लोगों ने एक बार अचानक इमीडिएटली बताने पे अचानक आप लोग इकट्ठे हुए, आप सभी लोगों का वंदन अभिनंदन करते हैं और हम अपना सारा समय माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को देना चाहते हैं। लेकिन इतना जरूर कहेंगे कि तख्त भी बदल देंगे और ताज भी बदल देंगे। तख्त भी बदल देंगे और ताज भी बदल देंगे। जिस दिन हमारे 85% बहुजन समाज के लोग साथ हो गए तो रातों रात सरकार भी बदल देंगे। आज SC, ST, OBC माइनॉरिटी 85% का माननीय मेश्राम साहब ने मोटा सा डंडा और झंडा बनाया है। अगर हमें आपको झंडे पे काम करना है, अगर झंडे पे काम हो जाए तो झंडे पे करना है, नहीं तो झंडा निकाल कर जेब में डाल लेना है और फिर डंडे से काम करना है। क्योंकि लोग जिस उम्र में मरने की दुआ करते हैं, मेश्राम साहब ने उस उम्र में लड़ने की कसम खाई है। लोग जिस उम्र में मरने की दुआ करते हैं और मेश्राम साहब ने उस उम्र में लड़ने की कसम खाई है। साथियों, मेश्राम साहब लड़ रहे हैं किस लिए? मेश्राम साहब लड़ रहे हैं इसलिए कि इंसाफ जग में जी सके और आदमी का खून कोई आदमी ना पी सके। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को ध्यान देता हूँ और सारा समय अपना माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष साहब को देना चाहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय, जय संविधान, बोल 85। जी चालू होने पे चल रहा ही रहो, वही पे बोल दें डाटा जी रखो, पकड़ लो, वही पे बोले दे रहे बहुजन मुक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, हम लोगों के सम्मानित नेता, बड़े ही आकर्षक व्यक्तित्व माननीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह जी, हमारी पार्टी के जनपद के कार्यवाहक अध्यक्ष आदरणीय सुंदर सिंह दीवान जी, हमारे दल के उपाध्यक्ष आदरणीय नितिन वर्मा जी, दल के महासचिव नीरज वर्मा जी, कदौरा टाउन एरिया के अध्यक्ष बड़े ही होनहार साथी आदरणीय वीरेंद्र सिद्धार्थ जी, इस कार्यक्रम में उपस्थित हमारे सभी बंधुओं, भाइयों, माताओं और बहन, हमने अभी आप लोगों के बीच और सुंदर सिंह जी ने आप लोगों के बीच कहा कि बहुजन मुक्ति, इस संबंध में
आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तो बहुत विस्तार से आपको बताने का काम करेंगे, लेकिन हम बहुत कम समय में अपनी बात आपके भी प्रस्तुत करूंगा। बहुजनों को हम मुक्त कराना चाहते हैं, रास्ता और गुलामी से मुक्त कराने का काम हमारी पार्टी और आदरणीय प्रवेंद्र जी कर रहे हैं। इसलिए इस पार्टी का नाम है बहुजन मुक्ति पार्टी। हम क्यों ये काम कर रहे हैं? ये काम तो माननीय कांशी राम जी ने किया और केवल किया नहीं था, माननीय कांशी राम जी ने जब ये काम किया तो उत्तर प्रदेश में 4 बार सरकार बनी, एक बार नहीं 4 बार सरकार बनी। क्यों बनी थी? इसलिए बनी थी कि माननीय कांशी राम जी का जो संघर्ष था वो बहुजनों को मुक्ति दिलाने का था, और बहुजनों को मुक्ति मिल भी रही थे, हमें एहसास भी हो रहा था, हम जान भी रहे थे, हमारा मान और सम्मान भी समाज में बढ़ रहा। इस आंदोलन का तथागत गौतम बुद्ध से लगाकर माननीय राम साहब तक, अगर बहुजनों के आंदोलन में कोई खलनायक है, याद रखना मित्रों, गाली दे देना लेकिन इस बात का मंथन जरूर करना। आदरणीय बहन मायावती, उन्होंने 85% आंदोलन को 100% का बना दिया। उसने कहा 85, कांशी राम जी ने कहा 85, आदेशान 85। हम बहुजन समाज के बहुजन लोगों को मुक्ति दिलाना चाहते हैं, जिनसे 15% दुश्मन है हमारा इस व्यवस्था में, जो सबसे उच्च पर बैठा है, सबसे ऊपर बैठा है। हम चाहते हैं कि हमें मुक्ति मिले। सबसे खुशी की बात यह है, कोई लंबा समय नहीं हुआ, हमारे बीच में माननीय कांशी राम जी के बाद आदरणीय मेश्राम साहब आ गए। आदरणीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह जैसे सैकड़ों लोग राष्ट्रीय स्तर पर इस कार्य को अंजाम देने का काम कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर आप लोग एक मंच मान लें माननीय मेश्राम साहब और प्रवेंद्र प्रताप सिंह का, जब कभी व्यक्ति और संगठन में टकराव हो जाए तो व्यक्ति को छोड़ देना चाहिए। इसलिए व्यक्ति नहीं कुछ कर सकता, संगठन करता है। आज आप लोग क्या और क्यों बैठे हैं? एक व्यक्ति के लिए तो बैठे ही हैं, लेकिन संगठन के लिए बैठे हैं, संगठन को सकता है। और जब संगठन और विचारधारा में टकराव हो जाए तो मित्रों संगठन को छोड़ के विचारधारा पकड़ लेना चाहिए। आज बहन जी विचारधारा को छोड़ चुके हैं। हमारी क्या विचारधारा है? बहुजन हिताय, बहुजन सुख। इस विचारधारा को बहन मायावती जी ने छोड़ा है, और हम जितने जल्दी बहन मायावती जी के फंदे से मुक्त हो जाते हैं, उतने जल्दी ही माननीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह जी इस देश में, उत्तर प्रदेश में नहीं, क्योंकि अब हमारा जो भौगोलिक नेटवर्क है वो पूरे भारत में है, उतने ही जल्दी बहुजनों को गुलामी और लाचारी से मुक्ति मिलेगी। इन्हीं चंद शब्दों के साथ आप सभी साथियों का बहुत बहुत आभार प्रकट करके अपनी बात को विराम देता हूँ। जय भीम, जय भारत, जय मूल्यवान। मित्रों, हम उस व्यक्तित्व को आप लोगों के बीच आमंत्रित करने जा रहे हैं जो बहुजन मुक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है आदरणीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह जी। मैं उनसे कहूंगा माननीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह जी आए और अपनी अभिव्यक्ति को अभिव्यक्त करें। माननीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह साहब जिंदाबाद जिंदाबाद, माननीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह साहब जिंदाबाद जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुजन मुक्ति पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद, माननीय प्रवेंद्र प्रताप सिंह साहब जिंदाबाद जिंदाबाद। धन्यवाद। आता ग्राम पंचायत के मेरे सभी सम्मानित बड़े बुजुर्गों, नौजवान क्रांतिकारी साथियों और जग जननी इस समाज की आधी आबादी, हमारी मातृशक्ति माताएं बहनें, मैं आप सभी साथियों से जोहार, जय मूलनिवासी, जय भीम का क्रांतिकारी अभिवादन करता हूं। बुंदेलखंड दौरे के दौरान जनसंपर्क अभियान के अंतर्गत ये सडनली कार्यक्रम आपके
हमारे जुझारू कार्यकर्ताओं ने जब उनको मालूम चला कि मैं यहाँ से आगे के लिए औरई के लिए निकल रहा हूँ, तो उन्होंने निवेदन किया कि इससे अच्छा समय संयोग हमारे लिए और हो नहीं सकता है। ये कोई निर्धारित कार्यक्रम नहीं था, मगर मुझे बहुत खुशी हुई कि ऐसे क्रांतिकारी साथी हमारे इस आता ग्राम पंचायत में है, जो कि पूरी शिद्दत के साथ में, पूरी संगठन शक्ति के साथ में मूल निवासी बहुजन समाज के लोगों को यूरेशियन विदेशी शासक जाति के लोगों से मुक्ति दिलाने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं। साथियों, ये बुंदेलखंड जो क्षेत्र है, ये भारत में मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा गरीबी और भुखमरी का शिकार क्षेत्र है। आज भी जातिवाद, भेदभाव बहुत बड़े पैमाने पर इस क्षेत्र में होते हैं शासक वर्ग के द्वारा। जब हम यहाँ की खबरों को सुनते हैं, देखते हैं, तो जो धार्मिक पाखंड को फैलाने का काम करने वाले लोग हैं, उन लोगों के घरों के सामने से भी आज भी हमारे लोग चप्पल पहन के निकल नहीं सकते हैं। भारत का संविधान लागू है, उसके बावजूद भी इतनी जिल्लतें झेलनी पड़ रही हैं हमारे लोगों को। और केंद्र सरकार से लेकर के उत्तर प्रदेश की सरकार तक, ये डबल इंजन की जो भाजपा सरकार है, इससे बहुत उम्मीदें की थी आप लोगों ने। योगी और मोदी जी ने बहुत बड़े बड़े सपने आप लोगों को दिखाए थे जनता को। किसानों की आय दोगुनी की जाएगी, युवाओं को 2 करोड़ नौकरियां हर साल दी जाएंगी, महंगाई कम होगी, 15-15 लाख रुपए विदेश से लाए जाएंगे और आपके खातों में, हर व्यक्ति के खाते में भिजवाए जाएंगे। बहुत बड़े बड़े सपने दिखाए थे। अब डबल इंजन की सरकारें चल रही हैं, दोनों इंजन फेल हो चुके हैं इनके। एक भी इंजन काम का नहीं है, जंग लगी हुई है। ये कहते हैं हमने एक्सप्रेस वे हाईवे बनवाए, ये कहते हैं हम लोगों ने मेडिकल कॉलेजें खुलवाए, स्टेशनों का शिलान्यास हो रहा है, मगर गाड़ियों का संचालन नहीं चला पा रहे ये लोग तरीके से। अभी कुछ ही महीने पहले की बात है, हजारों लोगों को मौत के घाट उतार दिया। आज तक पता नहीं है, वो जो रेल कांड हुआ अभी, उस पर हजारों लोग मौत के घाट उतारे गए। किसकी गलती थी आज तक पता है नहीं, सरकार ने बताया नहीं। जो रेलगाड़ियों का संचालन ठीक, सम्मानित समस्त ग्रामवासी